Okay, so hello friends, and this video is about Barton reaction. Barton reaction is one of the photochemical reaction, a very much special reaction which converts your nitroso alcohol, which is also known as the delta nitroso alcohol, because delta nitroso alcohols are converted to the nitrites or oximes or azides depending on the conditions what you are provided. So now we'll see what these nitroso compounds are. Nitroso means an alkyl group attached with O and O. This is known as the nitroso. This has to be alkyl. Okay. So depending on the given structures or given conditions, how the reaction goes, we will see first. So what you are given here, O and O, and here you have some R and R dash, where R and R dash may be any alkyl or may be hydrogen. Now this O and O is known as the nitroso compound, and here what, 1, 2, 3 and 4, which we can write it as alpha, beta, gamma and delta. This is what, the delta carbon. At delta carbon you must have an hydrogen in such a reaction, in this reaction. So agar baat kare, see, you need O and O group in your reaction, but in some kind of cases, agar hum net or gate questions ki baat kare, so what they give you, they might start from the first step as like your OH ye compound diya hoga aapko, R R dash, and OH would be treated with an OCl, aur uske baad A and then H nu as a photochemical reaction hai ye. So you will need the photochemical conditions and H nu, and then you'll be asked for, here you get A, and then with photochemical conditions B. So वो आपको पूछेंगे what is the structure of B, because A जो है A आपको ये मिलने वाला है. Fine. And moreover, अगर कोई आपकी और knowledge check करना चाहता है, तो what he will do, he will give you just the such a type of carbonyl compound, and then will ask you to reduce it, and then will ask you to go for the Barton reaction. So you have to get there ki it is the Barton reaction only. Fine. So you are getting O and O here, and we are going to get nitrite compounds or oximes depending on all the conditions. What actually the nitrite is, N double bond O with any alkyl is what we call as the nitrite. Sorry, I have to fill the ink. Okay, so dosto, fine. यहाँ तक तो आ गया कि हमें ओ एन ओ चाहिए, एंड इफ यू आर हैविंग नाइट्रोसो कंपाउंड, और नेक्स्ट कंडीशन इज एट द डेल्टा कार्बन यू हैव हाइड्रोजन. एट द डेल्टा कार्बन मींस एट द फोर्थ कार्बन नेक्स्ट टू ऑक्सीजन. और एक और बात यू कैन रिमेंबर, वन मोर थिंग, कि एक और बात आपको याद रखनी है कि इन द मैकेनिज्म ऑफ दिस रिएक्शन, in mechanism of this reaction, one transition state is formed where six membered ring is going to be formed, and that six member begins with oxygen and ends with hydrogen. Fine. So 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So you need a hydrogen as a sixth member for the transition state of Barton reaction. Okay. So now we'll go for it. See what you have. You have H nu. That means you are getting some energy for the reaction. Always remember, any bond between two hetero atoms or any bond between two electronegative atoms is very much weak. So what it will do first, it will go in homolytic fission. Now as we know ki bhai dono bhi agar electronegative atoms hai to ye heterolytic fission hona bahut hi difficult hai. Heterolytic fission and homolytic fission kya hai ye humne dekha hai lower classes mein, so we'll not go in further more details, but till it goes homolytic fission, and it will give you such a kind of radicals. So you are getting O radical here and NO radical. It's just getting out of the reaction, and you now have R and R dash, and here is one H. Now what happens for transition state I was talking about, ki ye bond thoda bada dikhata hu, sorry. तो यहां पर क्या होने वाला है,
ये जो रेडिकल है ये हाइड्रोजन को मिलेगा, मीन्स हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन आर गोइंग टू फॉर्म अ न्यू बॉन्ड एंड दिस कार्बन विल गेट वन रेडिकल. अभी ये रेडिकल जो है वो कार्बन पर आने वाला है, नॉट अ बॉन्ड. तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर मिल रहा है वो ऐसा दिखना चाहिए. सो यू आर गेटिंग ओ एच एट इट्स ओरिजिनल पोजिशन, हियर इज वन रेडिकल एंड यू हैव आर एंड आर डैश. नाउ द वेरी मच इम्पॉर्टेंट थिंग दैट वाई दिस स्टेप्स टेक्स प्लेस, वॉट इज द ड्राइविंग फोर्स फॉर दिस स्टेप. गाइज इफ यू लुक एट द रेडिकल, इन द फर्स्ट स्ट्रक्चर रेडिकल इज ऑन ऑक्सीजन एटम विच इज एन इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम. फाइन, अगर ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनिगेटिव है एंड वी नो अबाउट द स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल, के रेडिकल कैन नॉट बी स्टेबल ओवर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम बिकॉज ऑफ इट्स इलेक्ट्रोनिगेटिविटी. रेडिकल जो है वो खुद ही कंगाल होते हैं, वी जस्ट से फॉर द सेक ऑफ स्टेबिलिटी सी. एंड इन द नेक्स्ट स्टेप यू कैन सी द रेडिकल इज ऑन अ सेकेंडरी, सॉरी रेडिकल इज ऑन अ कार्बन विच फॉर्म्स अ टर्शरी कार्बन रेडिकल विच इज मोर स्टेबल दैन द रेडिकल ऑन ऑक्सीजन एंड द स्टेबिलिटी ऑफ द रेडिकल बिकम्स द ड्राइविंग फोर्स ऑफ द स्टेप. एंड नाउ यू हैव एनो रेडिकल इन योर रिएक्शन विच विल कम इन क्लोज टू दिस रेडिकल एंड विल फॉर्म अ न्यू बॉन्ड. दिस इज वॉट अ काइंड ऑफ रीअरेंजमेंट takes place. OH you get here, you get here NO and you are here with R and R dash. This much simple is the reaction mechanism. But what makes the difference in Barton reaction? See, if you will now see, I'll just make my camera somewhat lower now because of insufficient space. Fine. So here we are. Now we'll see two cases. First case, if R is any alkyl, for the sake I'll say CH3, and if R dash is H, then what happens? See, I'll write it here. If my R is going to be H, to yahan par main likhunga RH, RCH3 hai mera, to yahan par likhunga main CH3 hai, yahan par likhunga main H hai, jo ki mera R dash tha, yahan par hoga ye N double bond O, ye aayega yahan par, for the sake of convenience, I'll just write it here because bond shifting यहाँ से ज़्यादा आसान होगा दिखाने के लिए. But in space that doesn't matters a lot where it goes. Fine. So in these cases, you might have seen the type of enols type of something. Fine. So यहाँ पर कुछ ऐसा होता है, OH यहाँ पर होता है and you get this kind of a thing. We call it as a tautomerism. Same thing happens here, being electronegative, it pulls here and it goes now here. So what you are getting here is, the product you are getting is, yahan par aapka CH3 hai, so this is disinfected, we'll say, unaffected, sorry. And yahan par aapka double bond hai, N hai, OH. So this would be the final product in case one of the alkyl group, one of the R is alkyl group and another R is H. Now, what if both R, means R and R dash, are H? What will happen in that case? I'll just explain in the same sequence here. Ki suppose aapka ye CH3 hai, isse bhi agar hum H likhte hai, to kya hoga? Ye bhi H hai, ye bhi H hai. Tautomerism step to pakka confirm hai. Ek H to tautomerism mein jayega aapka. Second H, what happens? Second H bhi aapka vaise hi nikal jata hai. Means is it will take this hydrogen and the bond will go here and with loss of one water molecule aapko milega. Now we'll first write the things which are not affected. Yahan par aapka carbon hai aur yahan par aapko milega C triple bond N which we call as the azide compounds. Fine. So which we call as the cyanide compounds. Nitrile or cyanide we can say. So what happens in Barton reaction, you can get three types of compounds depending on the structure of substrate you are provided. First, if both R are alkyl groups, then you will get nitrite, which is N double bond O compound, alkyl N double bond O compound. If one of the R is H and another R is alkyl group, then you will get such a type of oxime compound,
double bond NOH, which we call as oxime. And if both of the are hydrogens, that means if your delta carbon, if your delta carbon is CH3, you can remember in this manner also. If your delta carbon is CH3, you are getting C triple bond and all H are being replaced. If your delta carbon is CH2, you will get NOH. And if your delta carbon is CH, then you will get nitrite compounds. This is for the Barton reaction and its mechanism. I hope it's clear with you. Now we'll solve some NET examination examples, NET examination problems for the sake of practice. You can take the screenshot of this mechanism if you need, because now I'm going to rub this. Okay, so friends, yeh hai hamara pehla example. We are starting with very much simple example. Simple I'm saying because structure dekh ke ghabrana nahi hai dosto. Structure mein baki ki ye faltu cheeze di hai. Just don't care about those. Just see the functional group, this ONO group you have to see for. And aapko pehle se ONO diya hai. तो बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली बार्टन मैकेनिज्म को जाना है. सो बिफोर गोइंग टू बार्टन मैकेनिज्म, फर्स्ट यू हैव टू चेक विद इट कैन फॉर्म सिक्स मेंबर साइक्लिक रिंग ट्रांजिशन स्टेट. एंड इस तरह से आप याद रख सकते हो. और यू हैव टू चेक फॉर द डेल्टा हाइड्रोजन. डेल्टा हाइड्रोजन मीन्स द हाइड्रोजन अटैच टू द डेल्टा कार्बन. सो वी विल सी दिस इज अल्फा, दिस इज बीटा, दिस इज गामा. राइट, अल्फा बीटा, this is gamma, and this is what delta from this side. And from another side, if we'll go, it's alpha, it's beta, it's gamma. Sorry, fine. So we have one delta carbon, and the delta carbon is your what, CH2. I'll just rub this for the sake of convenience. Alpha, beta, gamma, delta, we know all things. And yahan par aapke hai do hydrogens se. ओके, सो एज अ बेसिक थिंग, पहले क्या होगा, ये जो NO बॉन्ड है ये तो ब्रेक होने वाला है आपका NO बॉन्ड, ये ब्रेक होने वाला है. यहाँ पर एक रेडिकल होगा, यहाँ पर एक रेडिकल होगा. सो आई जस्ट राइट दिस रेडिकल हियर ओनली, बिकॉज यू नो हाउ इट गोज, यू नो द मैकेनिज्म. इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें यहाँ पर हाइड्रोजन का एक रेडिकल बनाना है. मतलब ये रेडिकल आपके हाइड्रोजन के साथ एक नया बॉन्ड बनाएगा. एंड विच हाइड्रोजन हैज़ टू बी चोजन हियर, फॉर दैट वन रूल इज देयर कि द ऑक्सीजन रेडिकल एंड द हाइड्रोजन विच इज गोइंग टू ट्रांसफर टू द ऑक्सीजन विल से, मतलब OH बनेगा तो ये हाइड्रोजन कार्बन से OH के पास ट्रांसफर ही होगा ना. और यू कैन से द हाइड्रोजन विच कैन बी विच इज गोइंग टू मेक अ बॉन्ड विथ ऑक्सीजन, both of the species, that means your oxygen radical and hydrogen should be seen to each other. Seen to each other means they both should be in the same plane. अगर आप इसे डॉटेड दिखा रहे हो, obviously ये cyclohexane की structure में ये below है, axial है, below है मतलब ये डॉटेड रहेगा. अगर आप इसे डॉटेड दिखा रहे हो तो जो हाइड्रोजन डॉटेड है वही इसके साथ जाएगा, जो हाइड्रोजन अपर प्लेन में आता है वो इसके साथ नहीं जाएगा. फाइन, सो सिन की सिन का क्राइटेरिया आपको याद रखना है. तो ये हम जा रहे हैं इसके लिए. सो नथिंग इज द मोर डिफिकल्ट आई वुड से, कि अगर इन दोनों में से कोई भी, अगर ये जनरल स्टोइकोमेट्री दिया आपको, कोई भी एक इसके साथ जाएगा तो यहाँ पर क्या बनेगा, आपका OH बनेगा. आई जस्ट राइट इट हियर. और यहाँ पर आपका रेडिकल होगा. रेडिकल में अगर अभी आपको NO रेडिकल है आपका, तो वो इसके साथ बॉन्ड बनाएगा और आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, चलो दूसरा स्ट्रक्चर लिख ही देता हूँ अभी. फाइन, सो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, ये NO मिलेगा, यहाँ पर एक H है, और ये है आपकी सिक्स मेंबर साइक्लिक रिंग, चेयर कन्फर्मेशन ऑफ द साइक्लिक रिंग. यहाँ पर आपका OH है जो पहले से था, यहाँ पर है आपका पहले से का ग्रुप. सॉरी गाइस, ओके, नाउ इट इज ओके. एंड एज वी सॉ कि आपके कार्बन पे एक H अभी भी बाकी है. सो व्हाट विल डू इट विल गो हियर एंड हियर. दैट मींस फाइनली यू आर गेटिंग ऑक्साइम, दैट वुड बी योर फाइनल प्रोडक्ट. बना लेंगे यहाँ पे ऑक्साइम को भी, कोई बड़ी बात नहीं है ऑक्साइम को बनाना. अरे यार सॉरी, ये आपकी साइक्लिक रिंग, ये है आपका फाइव मेंबर रिंग,
यहाँ पर बन गया है आपका डबल बॉन्ड और यहाँ पर है आपका ओ एच। फाइव मेंबर रिंग ठीक से दिखनी चाहिए, तो इसे मैं ठीक से बनाऊंगा फिर से। ओके सो, और यहाँ पर है आपका ओ एच। सो ये है आपका फाइनल प्रोडक्ट गाइस। ओके तो अब नाउ विल रश टूवर्ड्स फॉर नेक्स्ट एग्जाम्पल। ये है हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल। ये भी पूरा नहीं दिख रहा है, पूरा दिखना चाहिए भैया। हाँ पूरा दिख रहा है अभी। स्ट्रक्चर तो बहुत बड़ा दिया है, घबराने की जरूरत नहीं। जस्ट लुक एट द ओ एन ओ ग्रुप जो आपको दिया है। हाँ एंड द नेक्स्ट कंडीशन विच वी सेड कि बाबा ओ एन ओ ग्रुप में ओ एन ओ के साथ आपको क्या चाहिए, डेल्टा कार्बन चाहिए। डेल्टा कार्बन जो आपका एक हाइड्रोजन कैरी करता हो। सो विल सी फॉर, ये आपका अल्फा है, ये आपका बीटा है, ये आपका गामा है, ये आपका डेल्टा है। इसका इस साइड में तो डेल्टा पे एक CH3 मिला है जो तीन तीन हाइड्रोजन कैरी करता है। नो डाउट यहाँ पर तो ये जा सकता है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर देखो, ये अल्फा है, ये बीटा है, ये गामा है, डेल्टा है। डेल्टा कार्बन यहाँ पर भी है और वो भी CH3 है। फर्स्ट कंडीशन तो इसने सेटिस्फाई कर दी, डेल्टा हाइड्रोजन मिल गया। सेकंड कंडीशन जो थी हमारी सिन होनी चाहिए, दोनों भी सिन तो है दोनों भी। ये भी मतलब ये भी वेज बॉन्ड है, ये भी वेज बॉन्ड है। तो अब क्या करें गाइस, देयर इज थर्ड मोर पॉइंट कि आपको उस हाइड्रोजन की एसिडिटी कंपेयर करनी है। एसिडिटी मीन्स जो हाइड्रोजन जिस साइड में आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप अटैच हो वही साइड जाएगी। हाँ यहाँ पर देखो आप कार्बोनिल हैं जो कि इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, और यहाँ पर देखोगे तो वैसा कुछ है नहीं, इसीलिए इन इस केस में यहाँ से वो जाएगा। तो आई जस्ट शो दिस टाइप ऑफ पार्ट। तो पहले तो ये ओ रेडिकल बन जाएगा, उसके बाद CH2 है, CH2 के साथ में H बनेगा, इसके साथ रेडिकल बना लेगा, तो ये जाएगा यहाँ पर OH। ऐसे लिख रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए आई गेस। तो फिर ठीक है, फिर भी ये ऐसे लिखता हूँ मैं। तो यहाँ पर ये रेडिकल बनेगा और ये रेडिकल इस CH2 पर आएगा, नॉट फुल बॉन्ड, जस्ट हाफ एडेड एरो। ओके तो क्या हो रहा है यहाँ पर देख लो, ये ऐसे लिखता हूँ मैं। ये आपका है OH जो कि यहाँ पर बन रहा है, जस्ट इतनी साइड दिखा रहा हूँ मैं आप यहाँ पे। ठीक है, तो ये नेक्स्ट कार्बन है, ये है नेक्स्ट कार्बन। उसके बाद यहाँ पर है आपका नया रेडिकल CH2 जिसके साथ आपका ONO अटैच हुआ है। अभी ONO को अटैच होना है तो हम अटैच कर देंगे। और यहाँ पर है आपका रेस्ट ऑफ द थिंग्स, ये है रेस्ट ऑफ द थिंग्स। फाइन, सो ये बन गया, इतना ठीक है। ONO नहीं आएगा, सिर्फ NO आएगा। माफ़ करना दोस्तों, थोड़ा हड़बड़ी में हो जाता है ऐसा। ठीक है, ये बन गया। अभी आपके पास दो कार्बन एक्स्ट्रा है, क्या करना है आपको बताएं। फाइनल प्रोडक्ट आप लिख सकते हो, दिस इज जस्ट फॉर यू, पॉज द वीडियो एंड डू इट एट योर ओन। फाइन, अभी हम नेक्स्ट एग्जाम्पल के लिए जाएंगे। ये है आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल विच इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू द लास्ट वन, बट यहाँ पर देखो एक काम आसान कर दिया है उन्होंने। लास्ट एग्जाम्पल में क्या था, ये CH3 और ये CH3 दोनों भी क्या थे आपके इसके साथ ONO के साथ सिन थे, एक ही प्लेन में थे। लेकिन इस केस में ये डॉटेड है, ये वेज बॉन्ड है। सो इसका मतलब ये तो पक्का नहीं जाएगा। फाइन, इट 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 वुडंट अंडरगो योर रिएक्शन। तो जाएगा कौन, ये CH3 जाएगा। अब यहाँ से आप आगे मैकेनिज्म कर सकते हो, दिस इज फॉर यू, पॉज द वीडियो एंड कंप्लीट योर रिएक्शन एंड जस्ट टेल मी व्हाट यू विल गेट कमेंटेड इन द कमेंट सेक्शन। नाउ वी विल गो फॉर द नेक्स्ट एग्जाम्पल विच इज समवॉट डिफरेंट एंड कुछ तो स्पेशल हो जाएगा लास्ट जाते जाते। तो ये बन गया यहाँ पे, ये आपको मिल गया है ONO। ठीक है, तो पहली बात तो क्या करनी है हमें, ठीक से लिखता हूँ, माफ़ करना, ONO। तो पहली बात क्या करनी है हमें, पहला करना है ये ओ रेडिकल। अब दूसरी केस में ऑलवेज रिमेंबर, अगर केस ऐसी हो कि सी यहाँ पर आपको क्या चाहिए, अल्फा देखना है, बीटा देखना है, गामा देखना है, डेल्टा देखना है, डेल्टा पे एक हाइड्रोजन है, डजंट मैटर, एक हाइड्रोजन आपको मिल रहा है यहाँ पे। लेकिन इस हाइड्रोजन और ये जो डेल्टा कार्बन है ये आपका डबल बॉन्ड के अटैच है। इन इफ यू गेट सच अ केस देन ऑलवेज रिमेंबर, ये जो डबल बॉन्ड है जो कि आपका उसमें से जो पाई बॉन्ड होता है ना उसका होमोलिटिक फ्यूजन हो जाता है और वो रेडिकल बना देता है। और इस केस में आपको मिलेगा दिस टाइप ऑफ थिंग, एंड दीज रेडिकल्स आर नाउ गोइंग टू फॉर्म अ बॉन्ड विथ ऑक्सीजन रेडिकल। अब क्वेश्चन ये आता है विच रेडिकल वुड फॉर्म अ बॉन्ड। सी, इफ दिस रेडिकल वुड फॉर्म देन इट विल फॉर्म 1, 2, 3, 4 एंड 5 मेंबर रिंग, एंड इफ दिस रेडिकल विल वुड अंडरगो द बॉन्ड फॉर्मेशन देन इट वुड फॉर्म 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6 मेंबर रिंग।
अब जब बात ऐसी हो कि बाई देयर कॉम्पिटिशन देर इज अ कॉम्पिटिशन बिटवीन 5 मेंबर एंड 6 मेंबर ड्रिंक्स, देन वी नो देर इज वन बोलविंग्स रूल विच सेज 5 मेंबर ड्रिंक इज मोर प्रेफर्ड टू बी फॉर्म्ड. सो फाइन, यहाँ पर आपको मिलेगी एक 5 मेंबर ड्रिंक, ठीक है, ये होगी मेरी 5 मेंबर ड्रिंक. और इफ आई नंबर इट 1, 2, 3, 4 and 5 and 6, 1, 2, 3, 4, 5, सो फिफ्थ कार्बन पे ये आएगा मिथिल. और इस फिफ्थ सिक्स कार्बन पे एक रेडिकल बचा है, तो उसके साथ जाएगा आपका एनो रेडिकल. सो आपको यहाँ पर मिल रहा है एन डबल बॉन्ड ओ. अगेन वी नो ये बचा है आपके CH2, ठीक है, CH and CH बना है यहाँ पे. तो यहाँ पे क्या होगा, पता है आपको आगे क्या होगा, तो कर दो, फाइनल प्रोडक्ट है आपका. दिस इज वॉट आर फाइनल प्रोडक्ट. लेकिन दोस्तों, जब ये एग्जाम्पल नेट की एग्जाम में आया था, देयर दिस ऑप्शन वॉज नॉट गिवन, द ऑप्शन गिवन वॉज दिस वन ओनली, ठीक है. मतलब उन्होंने एक स्टेप आगे नहीं जाना था, इस स्टेप पे रुकना था आपको वहाँ पे. सो जस्ट इसी को टिक करके आ जाते थे. सभी एग्जाम्पल्स मैंने जो लिए थे वो सारे के सारे नेट नेट एग्जाम के एग्जाम्पल्स हैं. गाइज, आई जस्ट शेयर वन मोर रिएक्शन. फाइन, ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, कोई बात नहीं. नेक्स्ट रिएक्शन में, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसी के सिमिलर रिएक्शन, इसी के सिमिलर एक मैकेनिज्म है हॉफमन हॉफलर फ्रेटिंग रिएक्शन का, वेरी मच सिंपल रिएक्शन, उस पर भी कभी कभार आ जाते हैं. लेकिन बार्टन रिएक्शन कभी मत भूलना, नेट में कंसिस्टेंटली इसके इस पर क्वेश्चन आ ही जाते हैं. ये 3-4 एग्जाम्पल्स मैंने जस्ट फॉर प्रैक्टिस ले लिए हैं. होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा. थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो.